90% जो गोट फार्मर हैं, जो न्यू गोट फार्मर्स हैं, वो अपना फार्म तो बना लेते हैं लाखों रुपए की इन्वेस्टमेंट करके, लेकिन उसमें ना तो, अगर वो फार्म तबाह होता है उसमें ना तो खुराक का इतना ज़्यादा इशू होता है, ना नस्ल का इशू होता है। ज़्यादातर जो मसला होता है वो मैनेजमेंट का होता है। अगर मैनेजमेंट की बात करें तो उसमें होती है वैक्सीन। अगर हम उसको हिफाजती टीके वैक्सीनेशन शेड्यूल के ऊपर फॉलो नहीं करवाते फार्म को, हम अगर वैक्सीनेशन प्रॉपर नहीं करवाते अपने एनिमल्स की, क्योंकि ज़्यादातर जो वायरल डिजीज़ होती हैं उनका तो ट्रीटमेंट होता नहीं है। जब वो बीमारी आती है तो सारे का सारा फार्म तबाह हो जाता है। फार्म में एक तो उसकी फिर मेडिकेशन कास्ट लगती है, एनिमल्स मरते हैं। एनिमल अगर ठीक भी हो जाए तो वो वैसे ही वीक हो जाता है। तो वो सारा फार्म जो है ना वो तबाह बर्बाद हो जाता है, इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट के बावजूद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे वैक्सीनेशन शेड्यूल ऑफ शीप एंड गोट। बकरियों की और भेड़ों की जो वैक्सीन है, हफासी टीके, वो कब कब लगाने, क्योंकि ये हर एरिए में उसमें कोई हल्का फुल्का टाइम का आगे पीछे हो जाता है। ठीक है, अब एक तो वैक्सीनेशन शेड्यूल की बात करेंगे, दूसरा हम बात करेंगे अगर आपके एरिया में कोई भी डिजीज़ आउटब्रेक आ गई है तो आपने कोशिश करनी है उस बीमारी के ख़िलाफ़ आपने पहले अपने जानवरों में वैक्सीन करवा लेनी है। अगर सपोज़ क्योंकि आजकल वैसे भी हमारे इधर बहावल नगर एरिया में पीपीआर का काफ़ी आउटब्रेक है, तो क्योंकि ईद का सीज़न भी है, लोग घरों में बकरियां लेके आ रहे हैं नई वाली, तो उनकी तो वैक्सीन हो ही नहीं होती। तो जो घर में पहले बकरियां मौजूद हैं, जो वो भी अफेक्ट हो जाती हैं अगर बाहर वाले एनिमल में वो बीमारी आ गई है। तो आप कोशिश करें जो आप एनिमल लेके आते हैं उनको क्वारंटीन में रखें, अलहदा रखें 10-15 दिन। ठीक है, उसका आप अच्छी तरह ख्याल करें। अगर वो बिल्कुल क्लियर हो जाता है, उसमें डिजीज़ नहीं आती, तो फिर आप अपने हर्ड में शामिल करें। सबसे पहले हम बात करते हैं सीसीपीपी, कंटेजियस कैप्राइन प्लूरोनमोनिया। ये बकरियों में एक बीमारी आती है, सांस का इसमें मसला आता है। तो नो डाउट ये बैक्टीरियल डिजीज़ है, इसका ट्रीटमेंट भी हो जाता है, लेकिन हमने बेहतर यही है कि प्रिवेंशन इज़ बेटर दैन क्योर। हमने वैक्सीनेशन करनी है ताकि हमारा जानवर बीमार ही ना हो, हमारे एनिमल्स के ऊपर मेडिकेशन कास्ट ना आए। तो सर्दी आने से पहले पहले हमने सीसीपीपी की अपने जानवरों को वैक्सीन करवा लेनी है। ये गवर्नमेंट की भी अवेलेबल है, प्राइवेट भी मिल जाती है। ठीक है, ये तकरीबन हम करवाते हैं कोई 10वें या 11वें मंथ के ऊपर हम वैक्सीन करवा देते हैं। तो इसके 1 मंथ बाद हमने पीपीआर की वैक्सीन करवानी है, क्योंकि अभी अगर वैक्सीन हमारे एनिमल्स को हुई होती तो आजकल, क्योंकि मार्च अप्रैल का मंथ, मतलब अप्रैल स्टार्ट होने वाला है, मार्च का मंथ चल रहा है, तो अभी हमारे एरिया में पीपीआर के काफ़ी केसेस हैं। तो अगर हम उसको 11वें या 12वें मंथ पे वैक्सीन करवा लेते तो अभी तक हमारे एनिमल्स में वैक्सीनेशन के लगाने के बाद जो इम्यूनिटी है वो आ जाती, तो डिज़ीज़ ना आती। तो आपने वैक्सीन करवानी है, मतलब दिसंबर में या जनवरी में पीपीआर की वैक्सीन लाजमी करवा देनी है। उसके 1 मंथ पहले आपने सीसीपीपी की, जैसे मैंने पहले बता दिया, कि वो करवा लेनी है। ये दोनों वैक्सीन जो हैं ये साल में एक दफ़ा हमने लाजमी करनी है। हमारे पास जो छोटे और जितनी भी वैक्सीन आप बेफिक्र हो के, बहुत ज़्यादा लोग क्वेश्चन पूछते हैं, किसी भी प्रेगनेंसी की स्टेज एज में ये वैक्सीन लग सकती है, बेफिक्र होकर लगाएं। और जो बच्चा है छोटा, किड या लैम, वो 2.5 से 3 माह की उम्र में हमने उसको पीपीआर की वैक्सीन फर्स्ट शॉट लगाना है। साल बाद फिर रिपीट होगी। उसके बाद आ जाती है बात ईटीवी, एंटेरोटॉक्सीमिया, ओवर ईटिंग डिजीज़ है, या जिस तरह आजकल ईद का सीज़न है, या जैसे ही ग्रीन पॉस्चर आता है, सब्ज़ चारा आता है बहुत ज़्यादा, या हम बहुत ज़्यादा अपने जानवरों को अचानक खुराक बदल देते हैं, चारा बदल देते हैं, या बहुत ज़्यादा दाने दे देते हैं, ओवर ईटिंग डिजीज़ भी इसको कहते हैं। ये छोटे बच्चों में तो बिल्कुल ही टाइम नहीं देती ना, बच्चों के पेट में दर्द होती है, आवाज़ें निकालते हैं, हल्का फुल्का फारा होता है या हल्के फुल्के मोशन भी लगते हैं, 1-2 घंटे में बच्चा मर जाता है। ठीक है, तो ये बड़ी ख़तरनाक बीमारी है, बच्चों में ज़्यादा इफेक्ट करती है। तो आपने जब बकरी प्रेग्नेंट हो, बच्चा देने में 21 दिन या 30 दिन रहते हो, तो आपने टाइमली वैक्सीन कर लेनी है, ताकि बच्चे में भी ये मसला ना आए और बकरी वो भी इम्यून हो जाए। ठीक है, और आपने कोशिश करनी है साल में 2 दफ़ा वैक्सीन करवानी है। और ईटीवी की जो वैक्सीन है ना, वो गवर्नमेंट की भी वैक्सीन आती है, बड़ी अच्छी होती है। ठीक है, हमें फ्री में मिल जाती है। तो हर एरिया में इसका भी शेड्यूल थोड़ा सा डिफरेंट होता है। तो ये मार्च अप्रैल में हमने करनी है।
ठीक है। फिर 6 माह बाद दोबारा फिर हमने रिपीट करनी है। सितंबर अक्टूबर में ये हमने वैक्सीन लगानी है और मार्च अप्रैल में 6-6 माह के वक्फे के बाद। और जो मेन जो वैक्सीन है ना, वो अक्सर हम उसको इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम हमारे एरिया में भी काफ़ी केसेस आए थे, क्योंकि बड़े एनिमल्स में एफएमडी इनमें भी आती है। काऊ बफलों में एफएमडी आई थी, तो उसके साथ साथ बकरियों में बड़ी मसले मसाइल आए हैं। तो आप कोशिश करें साल में 2 दफ़ा लाजमी वैक्सीन करवाएं, जो है ना एफएमडी की, मुंह खुर के हवाले से। ये भी बड़ी ख़तरनाक है, अबॉर्शन भी करवा देती है एनिमल की। वैसे ही एनिमल जो है ना, इसमें बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक लॉस होता है। फरवरी में आप करवा लें, ठीक है। और दूसरा जो 6 माह बाद आपने करवानी है, अगस्त सितंबर के राउंड अबाउट आपने करवानी है, साल में 2 दफ़ा। अगर आप अपने जानवरों में वैक्सीन करवा लेते हैं, अच्छी मुतवाज़न ग़िज़ा देते हैं, और आपकी जो मैनेजमेंट है वो बेहतरीन है, आप अपने जानवरों को बीमार नहीं होने देते। आपके एनिमल अगर वैक्सीन उनमें हो जाती है, बाज़ का तो वैक्सीन फेलियर हो जाता है या प्रॉपर टाइटर नहीं बनता, ठीक है। लेकिन कोशिश करें वैक्सीन अगर हम करवा लेते हैं तो एनिमल बीमार नहीं होंगे, मेडिकेशन कास्ट नहीं लगेगी, मोर्टेलिटी नहीं होगी, मोरबिडिटी नहीं होगी, तो डेफिनेटली हमारा फार्म कामयाब होगा। कोशिश करें वैक्सीन लाजमी करवाएं। बहुत शुक्रिया।